नमस्कार जी। आज हम बनाएंगे एक अनबॉक्सिंग वीडियो जो कि मैंने ऑर्डर लिया अमेज़ॉन से और क्या कहते हैं जो कि एक दिन पहले डिलीवर हो गया है, पता नहीं कैसे। अभी अभी फ़ोन आया उसका, धूप में जाके लेके आया हूँ सर मैं। धूप तो है ही। खोलते हैं। धूप है सर, आप बाहर। कैमरामैन हमारे थोड़ा अंदर ठीक है। अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बिजी है जी। ये है वो फ़ोन, जी काफ़ी बड़ा लग रहा है देखने में। पन्नी भी लगा के दी है। अरे बबल पेपर ये मत बबल पेपर ये मुझको छोड़ने में जाएगा। जी। ये 3 कलर में आता है, ब्लैक, गोल्ड और ब्लू जी। इस पर उन्होंने टिक नहीं लगाया कौन सा ऑर्डर, लेकिन मैं आपको बता दूं इसके अंदर से ब्लैक निकलेगा फ़ोन जी। इसमें फीचर्स के नाम पे जी बिग बैटरी सर, कैमरा है अरे कैमरा है। सर, ओपन एफएम है सर, ड्यूअल सिम है और सुपर लाउड स्पीकर और एक 1.7 इंच की स्क्रीन जो कि बहुत ही बड़ी बात है। और इसमें एक एलईडी ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग भी है, एचडी कैमरा है सर, वाइब्रेटर सर। सबसे कमाल की बात, हम इस फोन की वीडियो बना रहे हैं आईफोन से और वाइब्रेटर है। और सर ये टॉर्च, हाँ जी बता दें, इस टॉर्च भी है सर इसमें। टॉर्च जी हम अब इसे आगे खोलना चाहेंगे। इसी बात से आपने फोड़ दी है बबल्स जिसमें बड़ी फैमिलियर सी साउंड आई। बड़ी अच्छी जी आप इसे खोल रहे हैं। ओ बॉक्स बड़ा कमाल है। बॉक्स भी कमाल है, ये भी कमाल है जी, रंग बिरंगा सा बॉक्स जी। इसमें सील भी लगी हुई है एक्सटेल मोबाइल्स की जी। हम इसे बहन चो खोल के अरे ये थोड़ा कंटेंट बाद में बीप कर देंगे इसके जी। ये खोल रहे हैं। अरे नील कटर है हमारे पास, अनबॉक्सिंग वीडियो से निकल दी है सारे जी। जी बजट थोड़ा कम है पहली वीडियो है हमारी, तो थोड़ा आप लोग का दोस्तों साथ रहेगा तो प्लीज लाइक तो बड़ा वाला चाकू भी तो बड़ा वाला चाकू भी नहीं देंगे। लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें जी। देखिए खुल रहा है जी, जरूर डालेंगे फ्रेंड्स आपके लिए। उल्टा खोल दिया इधर से खुलेगा सर, ये आपकी ले ली जाएगी जी। खुल गया है। खुल गया है। और ये सबसे पहले ये एक्सेल फोन जिसे हम साइड में रख देंगे, इसे बाद में पहले से एक्सेसरीज देखेंगे जी। बैटरी बैटरी बाहर बैटरी बाहर है सर, ये बैटरी में बार कोड है सर, आप स्कैन करने के लिए रख सकते हैं जी। कितने mAh की है ये जी? ये पूरे हमारे 850 mAh की बैटरी मेजर जी। इसके साथ आपको मिल जाता है एक पोर्टेबल पोर्टेबल जी। ये बहन जी चार्जर, माइक्रो यूएसबी चार्जर मिल जाता है जी आपको इसके साथ। और सर 3.5mm जैक, बॉश के तो नहीं है फिलहाल आपको वो। अब जी फोन पे अभी हम आते हैं फ़ोन पे। ये है सर हमारा फ़ोन। और ये खुलता है जब, तब एक सेकंड खुलने वाला स्लो मोशन बनता है क्या? स्लो ऐसे बनेगा। और ये सर, ये हमारा एक्सटेल का फ़ोन काफ़ी क्लासी है दिखने में देख सकते हैं सर, काफ़ी वो है स्लीक डिज़ाइन। बटन या टॉर्च बटन में दिया, मैट फिनिश के साथ एकदम चिकना। पीछे कैमरा एक वो है, नीचे चार्जिंग पोर्ट, एक 3.5 USB जैक है जी। ये ऐसे अगर खुल जाता है, टॉर्च के अलग से बटन है। और सर हम इसे बैटरी डालना चाहेंगे, कहाँ से चाहेंगे दिख नहीं रहा है सर हमें। सर यहाँ से दिख गया, अरे स्लाइड वो भी है सर इसमें खटक करके जी। ये खुल चुका है, खोल गया। अरे अंदर से दिखाइए, अंदर से देखिए सर इसमें। और इसमें एक और बात है, मैं अपने दोस्त काबिल दोस्त को बताना हूँ सर, मेमोरी कार्ड पड़ जाता है एक्सपेंडेबल अप टू 8 GB जी। अब हम ये क्या कहते हैं इसमें डालना चाहेंगे अपना बैटरी जी। बैटरी डल चुकी है इसी बात पे जी। एक और बार जी कवर लग चुका है अब ये होगा जी। फ़ोन खुल चुका है। बूट करते हैं। अब बूटिंग पे जाएंगे इसके। बस हो जाए। पहली बार कुछ मीठा हो जाए, मीठे के नाम पे ये बॉर्नवीटा का डब्बा। ओहो आवाज़ भी है सर इसमें, साउंड करते साउंड हाँ ये समझ आ रहा है जी। ये खुल गया है पहला हमारा एक्सटेल का फ़ोन। उसमें टाइम भी अभी टाइम करा था, सेट करना दो सिम है इसमें। जी सर मेन्यू, ये गाने सर, फेसबुक का ऐप है सर, इस पर आप देख सकते हैं इतने कम कीमत में। ये स्नैपचैट बीच में नहीं, स्नैपचैट नहीं है सर ये बीच में। आप तो उसमें टिंडर भी ले आएंगे। ये कॉन्टैक्ट्स, सेटिंग्स, ये कॉल लॉग्स, यहाँ पे मल्टीमीडिया। और ये आज जिसका कैमरा क्वालिटी चेक करना चाहेंगे, कैमरा जी सामने हमारे मित्र जी। आप कैमरा कहाँ है यार? फ्रंट कैमरा खुला है क्या? ओ जी सर कैमरा कहाँ है जी। ये देखिए आप देख सकते हो क्वालिटी। पहले आपको दिखाता हूँ मैं आईफोन से। पहले ये है आईफोन की क्वालिटी और ये है नाम क्या है, ये एक्सटेल की जी। काफी हद तक कंपैरेबल है एकदम। एक फोटो लेते हैं सर, एक पोर्ट्रेट मोड में आती है फोटो, देख सकते हैं
एक With flash। फ्लैश है सर, और हम sound इसे भी सेव नहीं कमाल। करेंगे Save नहीं क्योंकि मेमोरी कार्ड नहीं पड़ा है, जैसे बैक कर देंगे। कमाल इसमें काफ़ी चीज़ें हैं। तो सर यही थी हमारी आज की अनबॉक्सिंग वीडियो। आपको बताऊंगा इसकी प्राइस है 879, 70 रुपये डिलीवरी रिचार्ज में लूटा गया है, और जो कि काफ़ी अच्छी वो है। हमारे चैनल को भी लाइक करिए, सब्सक्राइब करें और फ़ोन ज़रूर खरीदें, बहुत अच्छा फ़ोन है। धन्यवाद दोस्तों। थैंक यू।